आज है जी मार्शल का बर्थडे, तो उसको सुबह में अच्छी तरह से नहा लिया उसका फेवरेट लेमन वाले शैम्पू के साथ। एंड इवनिंग होते ही मम्मी यहाँ रेडी कर रही है केक का टेबल, और मैंने ये ऑर्डर किया आज मार्शल का फेवरेट वाला ट्विस्ट। और इधर मैंने उसको पहना दिया बर्थडे का कैप। ओए होए, इसको देखो कैसे शान बैठा है ना, और इतना क्यूटू लग रहा है ना आज मेरा मार्शल। एंड मार्शल का आज हो गया 6 इयर्स कंप्लीट, लेकिन आज भी मुझे ऐसा लगता है कि मैंने कल ही उसको लाया था। नेक्स्ट खिला दिया उसको केक, फिर रोटी दिया जो कि मार्शल का फेवरेट है। लाइक उसको रोटी दो ना, देन उसको और कुछ भी नहीं चाहिए। फिर मार्शल का केक मैं भी चांस मार के खा लिया, और इतना सही वाला था ना केक का टेस्ट भाई। तो आज के लिए बाय।